तो अभी कुछ समय पहले मैंने एक गाड़ी ख़रीदी है जिसका नाम है निसान इवेलिया। वो आधा प्रोजेक्ट कंप्लीटेड है, किसी और ने उसको बनाना शुरू किया था, कन्वर्ट करना शुरू किया था, बट ये मिडवे रह गया था। तो आज मैं उस गाड़ी को देखने जा रहा हूँ। उसमें कुछ मैकेनिकल फॉल्ट्स हैं, पहले वो फिक्स करेंगे, उसके बाद उसके बॉडी पे आएंगे। फ़िलहाल मैं दिल्ली में हूँ और ये जो अपनी गाड़ी है ये बल्लभगढ़, जो कि फरीदाबाद के पास पड़ता है, वहाँ है। भाई दिल्ली में गर्मी बहुत है। पानी रख लिया है। ओ भाई साहब, जल गया मैं नीचे से, इतनी ज़्यादा गर्मी है। दो मिनट के लिए शीशे नीचे करेंगे और सारी की सारी गैसेस को निकलने देंगे। तो ये रहा इसका कूलेंट का गैप। अब क्या है ना, वो पुरानी आदतें पड़ी हुई हैं। चलो जी, कूलेंट तो पूरा है, कोई दिक्कत नहीं लग रही। अब होता क्या है, निसान की गाड़ियों में जब भी आप ये कूलेंट चेक करने के लिए रेडिएटर कैप, इस बॉटल का कैप खोलें, फाइनली आगे जाके एक यहाँ पीछे छोटा सा वॉल्व होता है, उस वॉल्व को भी खोल लें। इस वॉल्व से देखो थोड़ा सा पानी निकलेगा और पानी निकलने के बाद बंद हो जाएगा। अगर ये बंद ना हो, इसका मतलब आपका जो कैप है, जो आपका इस बॉटल का कैप अभी हमने बंद किया, वो ढंग से बंद नहीं हुआ है। ठीक है, मैंने ऑयल सुबह चेक कर लिया था, पानी भी चेक कर लिया। अब निकलते हैं अपने डेस्टिनेशन की तरफ। भाई साहब, ये जो लेदर सीट्स है ना, इतनी गर्म हो रही है, इतनी गर्म है। तो 1 2 3 यार, बेसिकली मैंने ये अपना सोनी ZV-1 आगे माउंट कर लिया है और GoPro मेरे हाथ में है, जिसमें मैं माउंट करूँगा ये गोरिल्ला पॉड। अब क्या है ना, मैंने कोशिश तो बहुत करी, बट जैसे अपने काफ़ी सारे बहुत पॉपुलर व्लॉगर्स हैं इंडिया में, जो कि फ़ोन को हाथ में इस तरीके से पकड़ के व्लॉगिंग करते हैं, ऐसे करके, और ऐसा करके पकड़ लेते हैं, व्लॉगिंग करते हैं, और उनका आउटपुट बहुत अच्छा आता है। अपने से हो नहीं पाया, मैंने कोशिश करी एंड आई फेल्ड। मतलब एक व्लॉग के पीछे अपनी जान को रिस्क में नहीं डालना। अब ये पानी तो ले आया था मैं ऊपर से, और इसको डाल देता हूँ अपनी थर्मस में। चश्मा पहन लेते हैं। अब ये जो GoPro है, इसको मैं माउंट कर दूंगा फ्रंट के लिए। तो देखो, बेसिकली दो ही व्यू होते हैं, एक होता है रिवर्स व्यू, एक होता है फ्रंट व्यू। तो आज मैं एक इस तरीके का जो स्टैंड है एक और ख़रीद लूँगा, जो जिसपे मैं अपना GoPro माउंट कर दूंगा। ठीक है, फ़िलहाल के लिए मैं केवल सोनी पे व्लॉगिंग करूंगा, आगे का व्यू मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा। चलो जी, चलो जी, चलो जी। जाके मिलते हैं अपनी वैन से, जिसका नाम है पेपा। ओ फक, किसी ने मर्सिडीज़ का शीशा तोड़ा है पीछे से। टू बैड यार, टू बैड। एनीवे, चलो अब मैं इस वाले कैमरा को नीचे रख रहा हूँ। जैसे ही मैं रोड हिट करूँगा, मैं इसको नीचे रख दूँगा और केवल हम सोनी पे एक्टिव रहेंगे। बाय बाय। ठीक है, अभी हम सोनी पे एक्टिव हैं, और सोनी को यूज़ करने के लिए मेरे पास ये ग्रिप है, ये ब्लूटूथ ग्रिप है। इसमें सारे के सारे फीचर्स हैं। ये जो जूम करना है, जूम आउट करना है, रिकॉर्ड करना है, स्टॉप करना है, सब कुछ इसी पे है। तो इट्स फेयरली सिंपल, यू नो। आप लोगों ने इंस्टाग्राम पे पोल किया था, 3 नाम हमने सोचे थे। पहला नाम था पिकनिक, दूसरा नाम था पेपा, और तीसरा मैंने आपसे रिकमेंडेशन मांगे थे। अब वो गाड़ी इतनी क्यूट है दिखने में, पेपा मेड अ लॉट ऑफ सेंस, तो हम लोगों ने उसका नाम पेपा रख दिया है। आप लोगों ने अराउंड 56% वोट गया था पेपा को, नहीं सॉरी 48% वोट गया था पेपा को, तो उसका नाम पेपा रख दिया है। पेपा में बाय द वे होगा क्या, पेपा के अंदर एक होगा 4 लोगों के सोने का स्पेस, जिसमें मैं पॉप टॉप बनाऊँगा। पॉप टॉप में 2 लोग ऊपर सोएंगे, 2 लोग नीचे। उसमें एक छोटा सा किचन होगा, जिस किचन में हम गैस बर्नर लगाएंगे, जिसमें हम डबल गैस बर्नर लगाएंगे। नीचे एक सिलेंडर होगा अराउंड 5 से 6 लीटर का,
उसके अलावा पेपा में हम कोशिश करेंगे कि एक एयर कंडीशनर रख जाए पीछे, एंड उसके अलावा पेपा में एक ऑनिंग होगी जो हमें कैंपिंग करते टाइम धूप से बचाएगी। वाटर का टैंक डालेंगे कुछ 150 लीटर के आसपास का। सोलर पैनल भी लगाएंगे। ये काफ़ी लंबा रास्ता है, अप्रॉक्सीमेटली 50 किलोमीटर का रास्ता होने वाला है। और ये मुझे लग रहा है कि मैं तो किसी ऑटो मार्केट आ गया हूँ। ओह, ये तो कश्मीरी गेट पहुँच गया हूँ मैं। कश्मीरी गेट क्यों लेके आया है मुझे मैप? अच्छा जी भाई, ये इंडिया की सबसे बड़ी कार मार्केट है। आज संडे है, थोड़ा सा बंद होगी, पूरी फुल फ्लेजेडली नहीं खुली है, पर ये इंडिया की सबसे बड़ी कार मार्केट है, जो कहीं नहीं मिलता। मेरे मैटाडोर के सारे पार्ट्स मैंने यहीं से खरीदे हैं। तो मेरे जो मैकेनिक हैं बल्लभगढ़ में, जो इसका गाड़ी का काम कर रहे हैं पेपा का, उन्होंने मुझे बताया कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। अब गाड़ी स्टार्ट क्यों नहीं हो रही है? तो इस गाड़ी में एक ट्रैकर लगा हुआ है, एक GPS ट्रैकर लगा हुआ है। तो कल से हम लोग लगे हुए हैं पूरा कि वो गाड़ी स्टार्ट हो जाए। वो हो क्या रहा है कि ECM से आगे करंट ही नहीं जा रहा। तो ECM तक तो करंट जा रहा है, वहाँ पे लगा हुआ था ट्रैकर। अब हम लोगों ने ट्रैकर पूरा उठा के अलग करके रख दिया है, बट फिर भी ना अभी करंट आगे नहीं जा रहा है। तो समहाउ मेरे को ऐसा लग रहा है कहीं ECM में प्रॉब्लम ना आ गई हो, कहीं उसने ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर से लॉक ना कर दिया हो गाड़ी को कि भाई आगे जाएगा ही नहीं। ओवरऑल मैं ये मान के चल रहा हूँ कि 10 दिन का प्रोजेक्ट है पूरा। 10 से 15 दिन में मैं इस गाड़ी को पूरी रेडी करने के मूड में हूँ। और फिर क्या है कि मेरी जो वैन है नॉर्थ, मैं सोच रहा हूँ उसका इंजन करा दूँ बदली, उसका इंजन करा दूँ स्वैप। इंजन स्वैप कराने का मकसद ये है कि जो नए इंजन्स हैं, एक कॉल आ गया। हाँ जी सर। जस्ट वन क्विक क्वेश्चन। हाँ, दिन तो डे तो मतलब कौन सा बिल्डिंग? व्हाट इज द नेम ऑफ द बिल्डिंग? हाँ, दिस इज द प्लॉट नंबर। नो, इट्स अ प्लॉट नंबर। अच्छा, प्लॉट नंबर है। ओके, समझ गया। ओके, फाइन। आप इसको ना ऐसा कैसे ही कॉपी कर दो, बिल्कुल अमेज़न पे, बिल्कुल ऐसा कैसे ही कॉपी कर दो। नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो ये अपने एक मित्र हैं सुजीत भाई, पुणे से। इन्होंने अपनी कैरावैन बिल्ड करी है। फिलहाल ये अभी दिल्ली में हैं और इनकी वैन में थोड़ा बहुत फैब्रिकेशन का काम चल रहा है। मेरे एक नोन फैब्रिकेटर हैं जिनका नाम है सचिन। बेसिकली इज़ द सेम गाय जिनके यहाँ मेरी वैन बिल्ड हुई है। तो अभी वो अपनी फोर्स ट्रैवलर में ऊपर एक रूफ रैक लगवा रहे हैं, साइड में उनका सीढ़ी लगवा रहे हैं ऊपर चढ़ने के लिए, और एक स्टेपर लगवा रहे हैं। तो उनको इसके बाद ये जाएंगे अपना पूरा नॉर्थ एक्सप्लोर करने के लिए, विच मीन्स अब इनको कुछ अमेज़ॉन से डिलीवरी करवानी थी। तो आई हैव गिवन हिम माय एड्रेस जहाँ पे आएगा। सो ही वाज जस्ट कंफर्मिंग द एड्रेस। तो हाँ, मैं आपको बता रहा था कि मैं अपनी वैन में मोटा मेरी जो गाड़ी है मैटाडोर, उसके जो पार्ट्स हैं ना, उनकी अवेलेबिलिटी हो गई है थोड़ी कम। मतलब धीरे धीरे करके ना ख़त्म होते जा रहे हैं पार्ट्स, क्योंकि मैन्युफैक्चर तो होते नहीं है। अब एक पार्ट को आप बनाने के लिए बैठो तो उसमें बहुत टाइम भी लगता है, बहुत पैसा भी लगता है। तो अब मैं सोच रहा हूँ इसमें मैं इंजन डाल दूँ महिंद्रा का, जो थार का इंजन था ना पुराना चेन ड्राइव वाला, या तो वो, या एक हम फोर्स ट्रैवलर का इंजन डाल दें। तो वी आर थिंकिंग कि कौन सा इंजन डालें, वो जो जब तक, और इस बार मैं इसमें शायद पावर स्टीयरिंग भी लगा दूंगा। तो जब तक ये वाले सारे काम होते हैं, मैंने ये दूसरी वाली वैन पिकअप करी है, इसको बिल्ड करूँगा, इसमें कैरावैनिंग करूँगा। मैंने सोचा है पॉडकास्ट स्टार्ट करूँगा एक। तो वो सब कुछ करने के बाद जब मेरी वैन तैयार हो जाएगी, जब नॉर्थ तैयार हो जाएगी, तो इस वाली गाड़ी को मैं बेच दूँगा। देखते, मेरा जो बजट है इस पूरी गाड़ी को बनाने का वो है अंडर 6 लाख रुपये। कोशिश ये रहेगी अपनी कि 6 लाख रुपये तक में ये पूरी गाड़ी टिच हो जाए। तो 2-3 महीने का वक्त लगेगा। ये 10 दिन में तैयार हो जाएगी। 10 दिन में तैयार होने के बाद 2-3 महीने 4 महीने इसको मैं चलाऊँगा। मोस्ट प्रॉब्ली ये साल मैं चलाऊँगा इसको, एंड फिर मैं इसको आगे किसी और को बेच दूँगा। जो भी नई कैरावैन बना रहा होगा, आई वुड रेकमेंड वो ये ले ले। एक बात बताता हूँ, काफ़ी डार्क है, बट बिकॉज व्लॉगिंग का, मेरे लिए व्लॉगिंग करने का मकसद ही अपनी इनसिक्योरिटीज़ को ओवरकम करना है। तो आई ग्रू अप विद लॉट ऑफ एंग्जाइटीज़, यू नो। आई हैव डेल्ट विद OCD थ्रू आउट माई लाइफ। आई वॉज ऑलवेज ऑब्सेस्ड विद द डिटेल्स, छोटी छोटी चीज़ें, छोटी छोटी बारीकियाँ। अगर एक ज़माने में तो ऐसा होता था कि अगर गाड़ी में कहीं पीछे से आवाज़ आ रही है तो
छोटी सी अगर आवाज़ भी आ रही है तो पहले मैं गाड़ी रोक के उसको फिक्स करता था, तब मैं आगे बढ़ना शुरू करता था। इट वॉज़ दैट बैड। धीरे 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 ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम मैंने काफ़ी हद तक अपनी OCD को और अपने एंग्जाइटीज़ को कंट्रोल कर लिया है। आई नो हाउ टू मैनेज इट नाउ। आई वोंट से कि मेरे को सब कुछ आता है, बट मैंने अपने लिए फर्स्ट एड किट्स बना लिए हैं कि अगर ये होता है तो इसका मुझे पहला स्टेप ये लेना है, वो लेना है। मैंने ऐसे फर्स्ट एड किट, इट इज़ अ लिस्ट ऑफ सॉन्ग्स, इट इज़ कुछ लोग जिन लोगों को मैं कॉल कर लेता हूँ और उनको पता है कि अगर मैं कॉल कर रहा हूँ तो आई मस्ट बी गोइंग थ्रू समथिंग एंड सम अदर थिंग्स। किसी और दिन बताऊँगा इसके बारे में। तो एक जर्नलिंग एक ऐसा तरीका है कि जिसमें आप डे एंड पे ना सब कुछ वेंट आउट कर देते हो। आपके अंदर जो कुछ चल रहा है, जो चीज़ें आपको परेशान कर रही हैं, आप उनको वेंट आउट कर देते हो। तो जर्नलिंग का मेरा एक छोटा सा फॉर्मेट है। बेसिकली उस पूरे दिन में या उस पूरे पीरियड में, अगर मैं 2-3 दिन बाद जर्नलिंग कर रहा हूँ तो उस पूरे पीरियड में क्या क्या हुआ, मेजर उस पीरियड के जो हाईलाइट्स हैं वो मैं लिख लेता हूँ। और सेकेंडली लास्ट में 3 क्वेश्चंस होते हैं। सबसे पहला, व्हाट डिड यू लर्न। सो पहला क्वेश्चन है कि पिछले 2-3 दिन में मैंने, या पिछले 1-2 दिन जब से मैंने अपना लास्ट जर्नल लिखा था तब से अभी तक मैंने सीखा क्या। तो जो भी लर्निंग होती है उसको मैं लिख देता हूँ। कई बार ऐसा भी होता है कि कोई लर्निंग नहीं होती है तो नहीं कुछ भी लिखता। नंबर 1। नंबर 2, द सेकेंड क्वेश्चन इज़ हाउ वॉज योर डे स्पेंट। आज का दिन कैसा गया। जो इसका पीरियड से कोई लेना देना नहीं है। तो अगर मान लो मैंने 1 हफ्ते के बाद अपना जर्नल लिखा है, कई बार होता है ऐसा कि आप नहीं लिख पाते। ये वाला सेकंड क्वेश्चन है कि आज का दिन कैसा गया। ठीक है, तो कई बार गुड होता है, कई बार बैड होता है, कई बार अगली होता है, कई बार सैड होता है, कई बार हैप्पी होता है, तो वो मैं उसको डॉक्यूमेंट कर लेता हूँ। अगला मेरा जो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये स्टीव जॉब्स का मैंने एक स्पीच सुनी थी मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में। उन्होंने एक ग्रेजुएशन स्पीच दी थी कि इफ़ आई वर टू डाई टुडे वुड आई बी डूइंग वट एवर आई एम डूइंग। If the answer is yes, I'll continue doing it. If the answer is no for lot of consistent days, तो कुछ ना कुछ चेंज करने की ज़रूरत है। तो ये मैं भी पूछता हूँ कि भाई अगर आज का दिन आखिरी दिन होगा तो क्या सब कुछ ओके रिपोर्ट है, क्या मैं जो कर रहा हूँ ये वही सब है जो मेरे को करना है लाइफ में, या ये मेरे गोल से थोड़ा अलग है। हाँ भाई तू हॉर्न बजा ले, क्या हो गया। ठीक है, तो मैंने सोचा है कि जो मैं अपनी व्लॉगिंग स्टार्ट करूँगा तो व्लॉगिंग में मैं लेस इंटीमेट डिटेल्स डालूंगा। जर्नल में मैं ज़्यादा इंटीमेट डिटेल्स डाल देता हूँ। सो लेस इंटीमेट डिटेल्स, बट फॉर्मेट में सेम रखने वाला हूँ कि भाई आज का मेरा दिन। रोज़ के व्लॉग में मैं आपको ये 3 फैक्टर्स बताऊंगा कि आज मैंने क्या सीखा। सो फिलहाल इस समय अभी तक मैंने कुछ नहीं सीखा। दूसरा, अभी तक दिन कैसे जा रहा है, ओके जा रहा है, ओके रिपोर्ट है। डे एंड पे मैं सोच रहा हूँ रोज़ रात को सोने से पहले मैं एक बार कैप्चर करूँगा कि भाई आज का दिन कैसा गया, क्या सीखा, और अगर ये आखिरी दिन होगा मेरा इस दुनिया में तो क्या जो कुछ मैं कर रहा हूँ वो बिल्कुल ठीक कर रहा हूँ। सो बल्लभगढ़ पहुँचने वाले हैं। अप्रॉक्सीमेटली 15 किलोमीटर, 13 से 14 किलोमीटर और रहता है यहाँ से। रोड की कंडीशन बहुत ही अच्छी है और अब अपने को फ्यूल भरवाना है। फ्यूल ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है। तो ये अपनी निसान इवेलिया है, बस ये स्टार्ट नहीं हो रही अभी, बाकी सब ओके रिपोर्ट है। ये इसकी कंडीशन है। इसका नेम रखेंगे हम पेपा। चंडीगढ़ नंबर है और मैं भी इसको इंस्पेक्ट करने आया हूँ। निसान इवेलिया, इसको इंस्पेक्ट करने आया हूँ, देखने आया हूँ कि इसमें क्या क्या होना है, कैसे कैसे होना है, और इसको हम पूरा कैरावैन की तरह बिल्ड करेंगे। ये गाड़ी ना स्टार्ट नहीं हो रही है। तो जो इसका पहले ओनर था उसने इसमें ट्रैकर इंस्टॉल करवाया था। ट्रैकर की वजह से हुआ क्या है, ECM हो गया लॉक। टर्बो ओके है, इसके कंप्रेसर्स ओके हैं, इसके इंजन कंप्रेशन सब बढ़िया है। अब इसके बाद अगला स्टेप है इसको स्टार्ट करना। कल एक इलेक्ट्रीशियन आएगा जो कि इस गाड़ी को स्टार्ट करेगा, फिर पता लगेगा इसकी एक्चुअल कंडीशन कैसी है। जब ये मेरे पास आई थी तो ये बंद हालत में ही आई है। और इंटीरियर ओके रिपोर्ट है, इंटीरियर में कोई दिक्कत नहीं है। इंटीरियर बिल्कुल साफ़ है गाड़ी के। तो ये होता है, स्टार्ट होती है तो बताऊंगा इसकी क्या कंडीशन है, कैसी कंडीशन है। बहरहाल मेरी वैन को बनते नॉर्थ को बनते 3 साल लग गए थे। इसको हम 30 दिन में ख़त्म करने का सोच रहे हैं। 30 दिन के अंदर पूरी कैंपर वैन रेडी करने की सोच रहे हैं। टायर की कंडीशन ओके रिपोर्ट है।
बस ये हिस्सा है, थोड़ा अलॉयज डले हुए हैं और ब्रिजस्टोन के टायर डले हुए हैं। अलॉय डले हैं 15 इंच, इसमें ओरिजिनली आते हैं 14 इंच। अब दिखाना जरा, पिकअप दिखाओ इसका। लाओ पीछे लाओ। चलो बहुत ही बढ़िया। जी वाली, ये वाली हाँ ऐसे होनी चाहिए, ये ऐसे होनी चाहिए, ऐसे होनी चाहिए इधर चली। ठीक है। कमानी करवा देते हैं कल। एक सेकंड ना, इसके ना इंटीरियर सारे फटे हुए हैं। एक बार दिखाना शत्रु भाई उस तरफ। ये सारे इंटीरियर फटे हुए हैं, सीटें ऊपर से फटी हुई हैं, ये ऊपर का कपड़ा नीचे आ गया और ये सारा निकला हुआ है। पीछे के पिलर टूटे हुए हैं, ये वाले जो ये वाले पिलर हैं ये दोनों टूटे हुए हैं। यहाँ से सारा डेंटिंग पेंटिंग हुआ है, ये भी डेंट हुआ है, ये भी डेंट हुआ है, पेंट होना है अभी। सीट फटी हुई है इसकी, आर्मरेस्ट कह रहे हैं फटा हुआ है। ये वाली सीट यहाँ से फटी हुई है ऊपर से, और ये वाली सीट थी, ये उतारी है अभी। ठीक है, सीट है। अगला जो टायर था, ये टायर बेंड हो गया था, ये बेंड पड़ा था। बोनट भी डेंट हुआ है, इसमें ये भी दबा हुआ था। बस इतना ही था। तो बल्लभगढ़ से निकल गया हूँ मैं। व्लॉग ज़्यादा लंबा हो गया था तो मैंने उसको वहीं कट कर दिया है, और आगे की स्टोरी मैं आपको कल के व्लॉग में दिखाऊंगा कि मैं कहाँ गया, क्या किया। रात को एक बहुत अच्छी जगह गया था, दिखाऊंगा उसके बारे में।